नमस्कार। मेरा नाम प्रदीप है। मैंने 5 महीने से बीमार पड़े हुए थे। कमर में दर्द रहता था, घिंचाव सी आती थी। मैंने 3 दिन यहाँ पे आया, ठीक हो रहा है। 70% आराम है अभी। क्या करते हैं आप? मैंने पहलेदारी करा था, बोरा लाइन में काम कर रहा आप मतलब वजन उठाते था। हैं, जी। है ना? जी।